ओह सर मुझे फील होता था बट मैंने कहा शायद मेरा है। नहीं नहीं, राइट ही शॉट है। टाइट भी है इसकी, हाँ एक्स्ट्रा रोटेशन टाइट भी है इसकी। यहाँ दर्द आता है क्या अभी? हाँ सर। ये पूरी लाइन में दर्द आता है? हाँ और सर फ्रंट में भी जाता है यहाँ पे? यहाँ। हाँ सर। ढीला छोड़ दें। सांस लें, छोड़े। सांस लें, छोड़े। सांस लें, छोड़े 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 छोड़े। एक बार और, छोड़े। इस पार्ट को रिलीज कर देता हूँ मैं। सांस लीजिए, छोड़ेंगी। दूसरा, सांस लें, छोड़े। सांस लेंगी, छोड़े। यस। सांस लें, छोड़े। फिर से लें सांस, छोड़ेंगी। अब जो रेट्रोलिस्थेसिस है L5 की, उसको फिक्स करेंगे। सांस लें, छोड़ें। आगे खींचेंगे हम नीचे से, गर्दन जैसे ही खींचेंगे नीचे तक एक लहर जाएगी। सांस लेंगे, छोड़ें। ओह नीचे तक आया झटका। लूज करें और लूज करें और इसको यहाँ रखें। एल्बो को पकड़ लीजिए अपने, इस तरीके से बस छोड़ दें ढीला। सांस लें, छोड़ें। बस एक सेकेंड बस ढीला छोड़ दो। लूज करेंगी। यस। बैठ जाइए ज़रा सीधा। सांस छोड़ते पीछे आ जाइए, पीछे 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 सीधा। दोनों हाथ पकड़ लें इस तरीके से। यस। ढीला छोड़ दें बॉडी आप। सांस लें, छोड़ें। दोनों लेग सीधे कर दें। इसको और एक आगे आए और आगे और आगे और आगे और आगे और आगे। बस बस। सांस लें, छोड़ें। यस। सांस लेंगी, छोड़ेंगी। इसी नी में दर्द आ रहा था ना, छोड़ दें। सांस लें, छोड़ें। इसको ऐसे छोड़ दें। ढीला छोड़ा, ढीला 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 छोड़ें।
साइड में बड़ी स्टिफनेस है सर। इस तरफ हाँ ये राइट साइड। पकड़ लीजिए हाथ को। यस, अब हम एडजस्ट करेंगे L4 L5। हाँ जी, हाथ पकड़ के रखिएगा, सांस लें, छोड़ें। धीरे छोड़ दें, मैं गिराऊंगा नहीं मैं। L5 S1 करेंगे यहाँ ओपन हम लोग। सांस लें, छोड़ें, धीरे छोड़ दें। इसको भी सुबह उठती हूँ ना तो ये पैर दर्द करता है। यहाँ पे दर्द करता नीचे की तरफ। नहीं सर, तल भी नीचे। ये दलवा सर दोनों, या ये सिर्फ ये? इस जॉइंट को खोलेंगे हम लोग, जो टाइट टाइट लगता है आपको। हाँ सर, इससे दोनों ही टाइट करते हैं। बस इसको हिप का हिप खोलेंगे। अपना टांग मेरे शोल्डर पे रखिए और लूज कर देंगे बॉडी के लिए। छोड़े। टिबिक सम्फाइसिस को ओपन करेंगे हम। सांस लें और अंदर दबा दें पूरी ताकत से। दबाएं। ये तो कभी चटकते ही नहीं है मेरे। अभी चटक रहे हैं। अभी कैसे? देखो सारे चटक रहे हैं। हाँ सारे चटक रहे हैं। एक और यस, इसको ऐसे ही। कान रहेगा, ये कर देते हैं। ओए अरे नाभि करते हैं धरन। खाली पेट हो अभी आप? हाँ सर। ठीक है, लेट जाइए। सर आप एक ब्रांच हमारे उधर भी कर लीजिए ना। बहुत मरीज है सच में सर, दूर की वजह से बेचारे बहुत कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, सब जगह से बहुत आते दूर दूर से आता है सर। आते हैं यहाँ। मेरे घर में तो 4 मरीज हैं। 4 मरीज हैं। मम्मी कह रही है मुझे आदत पड़ गई है अब। हाँ, ज़्यादातर लोगों को आदत पड़ जाती है। आप लोगों के लिए मैसेज है ये, अगर आपको भी ऐसे दर्द सहने की आदत है तो अच्छी आदत नहीं है बिल्कुल भी। उसको दिखा लीजिए, नहीं तो आप उसके साथ ही रहना स्टार्ट कर देंगे और आपको पता नहीं लगेगा वो बीमारी कब छोटी सी तो बहुत बड़ी बन गई है। सर मम्मी का वेट थोड़ा ज़्यादा है तो क्या मम्मी को भी हो जाएगा? कितना वजन है? तो मैं एक बार जरूर लेकर आपकी नाभि जो है ऊपर की तरफ आई हुई है। ये ये यहाँ दर्द यहाँ पे दर्द। हाँ, दिखा देते हैं आपको, एक बार चेक करेंगे। बेसिकली मिजेंट्रिक आर्टरी है, ये देखिए, ये ऐसे ऐसे हो रहा है ना, ये इसी को फिक्स करना है। नीचे लाएंगे धड़कन नीचे आ जाएगी। पेट भी देखेंगे तो टाइट आपको नज़र आएगा। हाँ सर, आओ टाइट पेट है। अब करने के बाद सॉफ्ट भी हो जाएगा पेट। ऊपर छोड़े, ऊपर छोड़े, ऊपर छोड़े, ऊपर छोड़े, बस। दोनों घुटने को मोड़ लो। आओ। फिर से मोड़ मोड़ के रखो, मोड़ के रखो, बस मोड़ के रखो। मम्मा बस बस बस, अब सीधा कर दो जी।
सांस अंदर लें, छोड़ दें। अब देखिए सेंटर में आपको बीट आएगी भी, आपको भी दिखाता है ये धीरे से देखिए, इधर धड़कन आ रही है, ये ना भी है। अब आपको पेट भी देखिए सॉफ्ट लगेगा, और आपको दर्द नहीं होगा। बैठ जाइए जी।